जय जगन्नाथ फ्रेंड R.S.Rismita चैनल को आपण मन को पुणी थे स्वागत करुच्ची। जानते मुझे वीडियो केते एक्साइटेड आज बनी आपण मान आज मु बहुत खुशी एपाई जे मो ड्यूटी एंड टाइम रे मो हजबैंड आसिक गाड़ी धरिकी पहुँची गले। तापर मु जानी मो स्टाफ मैंने जाइए बसीगले कहीं से गाड़ी ही शिखी नथिले एते जल्दी गोटे दी दिन शिखिकी डायरेक्ट आसिक मत नापी रेडी पाओ। तापर मु खुशी है दी चार्टा फोटो फास्ट उठे नेली आ देखुना सी पूरा एक्साइटेड सहित केमती बसचंती भी मो पिक नहीं गली आ गाड़ी रे बसिकी दी जण मिसिके सेल्फी नहीं गलु। आपन को भी खुशी लगुच ना। बर्तमान आम जस्ट एबे बाहरबू यही देखु आमे बर्तमान बाहरी गलु केन्दुझर कहीं आम घर हूँ केन्दुझर आमे बर्तमान मो ड्यूटी रू केन्दुझर बाहरिलु। देखु ना बाबू केमी पूरा खुशी गाड़ी चलाउं सी सीना खुशी चलाउं कि मत डर लगुच काले कौन हम कहीं ना फास्ट टाइम तांको गाड़ी रे मु बसिकी जाऊँगी यहाँ मोर बहुत बड़ खुशी दिन। ये देखु ना आम केन्दुझर केमी पहाड़ बण जंगल भरपूर नेचुरल एरिया आपण मैंने भी आसतु ना बुले। यही देखु बर्तमान पहुँची गले जोड़िया घाटी ये घाटी तौक गले ना आम केन्दुझर ये घाटी ना आपण मन को बहुत डर लगे। बर्तमान आम केन्दुझर पहुँचीजु आपण मैंने मो वीडियो देखिले लाइक सब्सक्राइब कमेंट निहाती भाव में करेंगे कहीं ना मुझे आपण ही वीडियो बनाऊँगी। थैंक यू। जय जगन्नाथ।